आपका जन्म 15 जुलाई 1968 को जम्मू में हुआ। आपको डोगरी के अलावा हिंदी तथा अंग्रेजी भाषाओं का भी ज्ञान है। आपने विज्ञान में स्नातक की उपाधि प्राप्त की। आप बैंक में कार्यरत है। आपकी डोगरी, हिंदी तथा अंग्रेजी में कई कृतियां प्रकाशित है, जिनमें उल्लेखनीय है भगवान मेरे नहीं है, अतीत गौरवमय था, सिख मत तथा अब वतन आजाद है। आपको प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री मेमोरियल पुरस्कार, स्वामी ब्रह्मानंद तीर्थ साहित्य सम्मान आदि कई प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। सिख मठ विचारोत्तेजक कहानी संग्रह है। ये कहानियां अपने कथानक निर्णय तथा आकर्षक चरित्र चित्रण के लिए उल्लेखनीय है तथा ये सरल एवं आश्चर्यजनक रूप से संबंधित भाषा में बच्चों को मूल्यवान नैतिक शिक्षा प्रदान करती है। मानवीय मूल्यों के महत्व को रेखांकित करते हुए ये कहानियां बच्चों को अपने दम पर एक नई कहानी सृजित करने के लिए प्रेरित करती है। सिख मठ के लिए राजेश्वर सिंह राजू को डोगरी का बाल साहित्य पुरस्कार प्रदान करते हुए साहित्य अकादमी प्रसन्नता का अनुभव कर रही है। प्रदान करते हुए साहित्य अकादमी प्रसन्नता का अनुभव कर रही है। ते डोगरी भाशाएं दे नामी लखारी राजेश्वर सिंह राजू होरें गी जम्मू कश्मीर सरकार दे साहित्य पुरस्कार कन्नै सम्मानत कीता गेआ। ध्यानजोग ऐ जे राजेश्वर सिंह होरें पिछले 32 ब'रें थमां हिंदी, डोगरी ते अंग्रेजी भाशाएं च, ओह् मां बोली डोगरी लेई इक सशक्त आवाज न। उंदा ज्यादातर कम्म मां बोली डोगरी ते सांस्कृतिक विरासत दे संरक्षण लेई ऐ। ओह् डोगरी दे लघु कथाकार, नाटककार, वृत्त चित्र लेखक, कला समीक्षक ते कवि दे रूप च निरंतर कम्म करा'रदे न। उ'नेंगी साहित्य अकादमी नमीं दिल्ली आसेआ प्रतिष्ठित बाल साहित्य पुरस्कार 2022 ते प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री मेमोरियल पुरस्कार 2015 कन्नै बी सम्मानत कीता गेदा ऐ। एफर्ट ते बचपन दा चला करदा लिखने दा, लेकिन में जेह्ड़ा सोचना कि जेह्ड़ा पाठकें दा रिस्पांस होंदा जी, मिगी 32 ब'रे थमां लगातार थ्होआ करदा ऐ, ओह् बड़ा मायने रखदा ऐ। जिस बेल्लै अस डोगरे आं ते फ्ही जेल्लै दूएं तुस कुसै कन्नै अपना परिचे करोआगे ओ ते केह् आखगे ओ? अस डोगरे आं, जम्मू दे रौह्ने आह्ले, डोगरी ऐ, आनी बी चाहिदी। डोगरी, हिंदी ते अंग्रेजी दे प्रसिद्ध लेखक राजेश्वर सिंह राजू होरें गी जम्मू कश्मीर सरकार दे साहित्य पुरस्कार कन्नै सम्मानित कीता गेआ ऐ। इस पुरस्कार च 51,000 रपेऽ नगद, शाल ते प्रशस्ति पत्र शामल ऐ। राजेश्वर सिंह राजू हुंदियां 19 कताबां अजें तोड़ी प्रकाशत होई गेदियां न, जिंदे च सत्त डोगरी च न।